Why does the sound of a running train change when the train crosses a bridge? पुल से गुजरते समय ट्रेन ज्यादा शोर क्यों करती है? ट्रेन जब पटरी पर चलती है तो 3 कारणों से शोर होता है। पहला, पटरी और पहियों के बीच में रगड़। दूसरा, पटरी को फैलने के लिए जो बीच बीच में थोड़ी सी जगह दी जाती है उस पर पहियों का प्रभाव। और तीसरा, रेल के डिब्बों का कंपन। आप आंख बंद करके भी ये बता सकते हैं कि आपकी ट्रेन अब पुल के ऊपर से गुजर रही है। पुल पर पटरी के नीचे खोखली जगह होती है और इसके कारण पटरी से ज्यादा कंपन पैदा होती है। इस पुल के नीचे अगर जमीन होती तो कंपन से पैदा होने वाले शोर को सोख लेती। इसके विपरीत पुल के नीचे पानी है जिसमें प्रतिध्वनि करने की क्षमता है। परिणाम यह होता है कि कंपन से होने वाला शोर ज्यादा घना और तेज होता है।